हेलो मिस गायत्री, प्लीज पिक अप द कॉल। गायत्री जी, किसी ने आपको तहे दिल से याद किया है। मिस गायत्री, आपके चाहने वाला का कॉल आया है। गायत्री जी, कृपया एक नज़र अपना फोन पर दीजिए, कोई आपसे बहुत ही अर्जेंट बात करना चाहते हैं। हेलो गायत्री, आप किस काम में व्यस्त हैं जी? जल्दी से अपना कॉल उठाइए और बात कर लीजिए। हेलो मिस गायत्री, प्लीज पिक अप द कॉल, प्लीज पिक अप द कॉल।